बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आप लोगों के लिए एक खूबसूरत सी हदीस लेकर आई हूँ। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रिज़्क़ बंदे को उसी तरह ढूंढता है जिस तरह मौत इंसान को ढूंढती है।
आप ज़ीरे का तड़का लगाइए मज़ेदार किस्म का, और उसके बाद आप इसके ऊपर धनिए की गार्निशिंग करके मज़ेदार कड़ी को रेडी कीजिए। और मुझे बताइएगा ज़रूर कि आपको ये कैसी लगी और आप लोगों के घर में कड़ी कैसे बनाई जाती है, मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। मज़ेदार सी कड़ी रेडी हो चुकी है। इसको आप लोग किसी भी चीज़ के साथ, रोटी के साथ खा सकते हैं, आप लोग चावलों के साथ खा सकते हैं। मैंने साथ जो है बॉयल्ड राइस बना लिए थे, अब हमने इसको बॉयल्ड राइस के साथ इंजॉय किया था। आप लोग भी बताइएगा कि आप लोग कड़ी किस तरह खाते हैं, किस चीज़ के साथ आपको ज़्यादा पसंद है, और मुझे मेरी रेसिपी के बारे में ज़रूर बताइएगा, ज़रूर शेयर कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। अब तक आपको मेरी कौन कौन सी रेसिपीज़ पसंद आई हैं, मेरे साथ रहिएगा। मुझे जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए, मेरे साथ रहिए अगली रेसिपी के लिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।